इस बार तो बारिश ने जान ही निकाल दी यार, पूरा ही गिल्ला हो गया। भाई यार अभी देखियो बारिश इतनी हुई है ना तो ठंड भी उतनी ज्यादा पड़ेगी। ने तेरे को बोला था बारिश का मौसम है, छाता लेके आयो, लाया क्यों नहीं? भाई एक्टिवा ले आया वही बहुत है भाई। भाई एक बात तो है, चाय पीने का असली मजा ना बारिश में ही है। हाँ यार पकोड़े खाएगा? वो खिलाएगा। चल रहने ही देते हैं यार। आगे गड्ढा है, आगे गड्ढा है, आगे गड्ढा है। अबे फोड़ दिया। भाई यार गड्ढे में पानी था यार इसलिए नहीं दिखा। अबे दिखाई नहीं दे रहा, मैं गड्ढा है कह रहा, सुनाई तो दे रहा होगा ना। भाई बारिश में मेरे कान बंद हो जाते हैं। हैं?